स्वर्ग जैसी हवा मेरे पहाड़ों से आए, बहती धारा मन पावन कर जाए। बोले मेरा जहाँ वास करे, हर पर्वत वो अखंड है। कहती है दुनिया देवलोक जिसे, वो मेरा उत्तराखंड है। दिलों के ओढ़ के ओढ़नी वादियाँ, गीत सुनाए मीठे मीठे मेरे उत्तराखंड में। अरे पिजोरे मेरे पहाड़ को, अरे तो ताई अभी कर रही है पूजा। धान की रोपाई करने से पहले हम यहाँ पे पूजा करते हैं और जो ये रिचुअल्स है हमें ये फॉलो करते हैं ताकि हमारे खेत में फसल अच्छी हो और खेत को नुकसान ना हो। हेलो गाइस, मेरे मामा का चैनल का नाम है उत्तराखंडी बॉय। उनके चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट और शेयर करें। थैंक यू। गुड मॉर्निंग दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल दिस साइड उत्तराखंडी बॉय। और आज हम जा रहे हैं हमारे खेत में रोपाई करने और मैं आ चुका हूँ उत्तराखंड। 2 दिन हो गए मुझे आए हुए और मौसम बहुत अच्छा हो रखा है, एकदम प्लेजेंट। और अभी मेरी आंखें थोड़ी अजीब सी लग रही है, बाल भी थोड़ा अजीब से लगा हुआ है क्योंकि मुझे उठे हुए 2 घंटे हो गए। 4 बजे उठ गया था मैं वीडियो के लिए और सब कुछ तैयारी करने के लिए रोपाई करने। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर करिए। और ये जा रही है नदी। और यहाँ से खेत स्टार्ट हमारे सारे, नॉट हमारे मतलब सभी लोगों के खेत है। हमारा वाला खेत दिखाएंगे आपको कहाँ पर। दोस्तों ये रास्ता जा रहा है ऐसा करके देखो, और यहाँ से हम खेत सारे खेत आ चुके हैं यहाँ पे। और ये छोटी सी नहर है, यहाँ से पानी पास होता है।